अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। कैसे हैं आप लोग? हेलो, लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। ये देखो बेबी की तरह, ये देखो बहुत अच्छा इसके पैर देखो। ये देखो देखें गाइस कितना प्यारा है, कितना मासूम है, कुछ नहीं कह रहा। इसको हमने गोद में, आर्या ने इसको गोद में लिया हुआ है। प्यारा है, फिर प्लीज मुझे छोड़ दो। तो गाइस अभी हमने तोते निकाले हैं और ये देखिए कितने अच्छी तरीके एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं। ये ब्लू तोता ज़्यादा मस्ती कर रहे हैं, डांस भी कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, बैठ भी रहा है और बात भी कर रहा है। ये जो तोता पिंजरे के अंदर बंद है ना, वो लड़ रहा है और ये उसके साथ उसको चुम्मी दे रहा है। लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। ये तो बोर हो गई, ये कह रहे मेरे साथ कोई भी नहीं बात करे, ब्लू वाला। ये वाला तो जो पिंजरे के अंदर बंद है ना गाइस, ये वाला ये लड़ रहा है असल में। ये देख रहे हैं ना कितनी जोर से उसको ठुआ मार रहा है। लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना। एक लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब भी बनता है। ये तो बड़ा है। हाँ गाइस ये देखो, हाँ गाइस ये देखो बहुत अच्छा है। उसके ये देखो मैं इसको बहुत प्यार कर रहा हूँ, ये बहुत सुंदर लग रहा है। ये देखो इसको प्यार कर रहा हूँ बहुत अच्छा है। इसको चुम्मा दे रहा हूँ। लाइक को सब्सक्राइब भी कर देना। इसको मैं ऐसे कर रहा हूँ। अरे ये देखो है। प्यार कर रहा है। ये देखो ऐसे कर रहा हूँ। ऐसे प्यार कर रहा हूँ। ये देखो इसके हाथ देखो, इसके हाथ कितने। हाँ गाइस अभी इसको अपनी जगह में छोड़ के आ रहा हूँ। चलो चलो आज जब छोड़ भी आते हैं, जहाँ पर हमने इसको उठाया था फिर उधर करते हैं। जहाँ पर हमने इसको उठाया उधर हम चलेंगे। यहाँ पर ही था, ये देखो इधर है। ये जगह और क्या अभी यहाँ पर देखेगा। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक सब्सक्राइब कर देना। टाटा गुड बाय। खेल रहा है, पकड़ पकड़े खेल रहा है। ये कबूतर ये खाना खा रहा है और ये कबूतर अंदर जाना चाह रहा है। हमने कुछ कबूतर निकाले हैं और कुछ अंदर हैं। तकरीबन 10 कबूतर हमने बाहर निकाले हैं। 2 ऊपर से निकाले हैं और बाकी ये जो है नीचे से निकाला है।
जूम करके दिखाता हूँ, इसके पैर पे देखें कितने ज़्यादा बाल हैं। अगर कबूतर अच्छा लगे तो लाइक कर देना। ये वाला कबूतर बहुत अच्छा है। अभी मैं उन कबूतरों को जो उस साइड चले गए हैं उनको मैं इधर करता हूँ, तो वरना बिल्ली इनको खा सकती है। अभी ये इस साइड आ गए हैं, अभी ये यहाँ पर खाना खाएंगे और दोबारा से पिंजरे के बाल हैं आर्यन से। आपको zoom करके देखें गाइस, इसके पैरों पर कितने ज़्यादा बाल हैं। दो तकरीबन पिंजरे में 3 या 4 कबूतर हैं जिनके पैरों पे इतने ज़्यादा बाल हैं। गाइस मेरा भाई ये बाल्टी उठा रहा है और तो कबूतरों को पानी दे रहा है। लाइक को सब्सक्राइब कर देना, लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब भी तो बनता है। ये देखो भाई तेरा नहीं, देखो हमारा बहुत सुंदर है हमारा पानी। ये देखो मेरा भाई यहाँ पे खड़ा हुआ है। मुर्गियों को इधर नहीं आने देना, उधर खड़े हो जाओ, मुर्गियों को इधर ये देखो हमारे कुकर्स, देखो कुकर्स क्या होता है। और ये वाला तो समझ रहा है कि ये मेरे साथ बात कर रहा है। देखो ये तुम लोगों को देख रहा है।